तर नमस्कार मित्रांनो, मी दिनेश राजपूत तुमचं ಹಲೋ ಹಲೋ ಇನ್ನೊಬ್ರು ಗೋದಿ ಬನಿ ಕಷ್ಟೇವೋ ಇನ್ನೊಬ್ರು ಕಷ್ಟೇವೋ हेलो इसका नंबर हो ना ಇನ್ನೊಬ್ರು रामरయ్య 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 का नंबर हो ना? नहीं रॉन्ग नंबर है। किधर है लगा ये फोन? ये महाराष्ट्र। ओ महाराष्ट्र को फोन लगा? ओ तेरे कौन बात कर रहा जी? बोलो ना, क्या काम था? ओ रामरయ్య को बोलना था, गाड़ी इधर लानी थी इसलिए उससे फोन लगाया, लेकिन रॉन्ग नंबर दे दिया साल। कौन सा गाड़ी? उसको ट्रक आने वाली था इधर इडली। ट्रक? हाँ, क्या माल आने वाला था? ओ संतरा लाने वाला था। अच्छा, आप किधर से बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे रमणीय भैया से। इधर रमैया भैया से इधर आया कौन सा स्टेट से? ये अब महाराष्ट्र और आंध्र की बॉर्डर पे आया गाँव। हाँ हाँ हाँ, आपका नाम बताइए जी। मावली नाम है, मावली। मावली? हाँ। ओ रामकृष्ण हरे। रामकृष्ण हरे। तो जाने दो भैया, मावली आपका गाँव कौन सा? इधर ही नगर नगर अमर नगर। अरे आपका तरफ संतरा मौसमी पीकता क्या? नहीं हमारे पास नहीं है। अरे आपके खेत में क्या उगता जी? हमारे क्षेत्र में प्याज उगता जी। ओ बहुत बढ़िया। अरे जाने दो रमैया भैया, नहीं तो आपसे ही बात हो गया। तो प्याज भी कभी कभार लाते जी इधर। हाँ हाँ हमारी गाड़ी से प्याज लाते ना। हाँ। अच्छा चलो जी, कोई बात नहीं। बीबी बात कर रही, मेरी बीबी बोलेगी मेरे को लेके जाता घर को। हाँ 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 जी, तो आइए जी इधर, कभी आए तो आ जाइए जी, इडली डोसा खाएंगे। आएगा। इडली डोसा सांबर मच्छी फ्राई कुछ भी खाएंगे जी, तेलंगाना का बहुत जबरदस्त। तो कोई बात नहीं जी, रखता हूँ फोन। हाँ मावली जी, नंबर सेव कर लो। तो कोई बात नहीं जी, तर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो जी। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे जी, कोई बात